ये सब कांच वाच खाना तो बहुत छोटी चीजें होती है। ये क्या होता है, पहले बहुत चलता था। जो पुरानी पुरानी जब पुराने लोग थे स्पेशल फोर्स में, हमारे जो पूर्वज थे स्पेशल फोर्स में, तो वो बहुत ही रॉ होते थे, बहुत ज्यादा। ठीक है, और क्या बोलते हैं वो, मतलब बिल्कुल ही कुछ भी तोड़ फोड़ सकते थे, ऐसे थे। तो क्या बोलते हैं, तो ये कांच वांच खाना उस टाइम का एक ट्रेडिशन था। बोरोसिल की ग्लास है, उसको ऐसे तोड़ोगे, उसको धीरे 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 चबाते रहोगे, चबाते रहोगे, चबाते रहोगे, तो चूरा बन जाता है, डस्ट बन जाता है। उसको फिर आप ले लो निकल लो। अंदर, खत्म, निकल लो। उसमें कुछ नहीं है, ये सब बकवास बातें हैं। ये ओके। कांच खाने से या ना खाने से आदमी स्पेशल फोर्सेस ऑपरेटर बनता या नहीं बनता, ऐसा कुछ भी नहीं है।